Yeah, good evening all of you and participating in 26th national webinar related to the message and knowledge for Ramayana. And today's webinar we are very much informative, and we are giving some information and some message related to the Ramayana. And happy Vijayadashmi to all participants and all our subscribers and those are regularly participating in our webinar. And today's webinar we are conducting to the very interesting topic we have taken from Mahabharata, and some of very informative lessons, lifelong lessons are including in Ramayana. Because Ramayana are very old and very well known in India. Every person in India knows the epic tale of Ramayana. It is one of the oldest tales to exist across the world. The tale of Ramayana revolves around the kingdom of Kosala. As per the depiction, the tale describes the win over evil by the good. The entire tale is described in Sanskrit, which one of the oldest language to exist across the world. The entire tale described in the form of a poem has 24,000 verses and it's known as the Adi Kavya. Adi means original and Kavya stand for the poem. The description of the tale is so interesting that even today, when told to a young kid, the flavor of the events makes them listen with complete concentration. So as the tale unfolds, King Dashrath had four sons, namely Ram, Lakshman, Bharat and Shatrughan. Amongst all four sons, the ideal son is Ram. He is stated to become the prince to take the throne from Dashrath and rule the kingdom of Ayodhya. When Ram reaches a suitable age, he marries Sita from the nearby kingdom. Kekayi, the wife of Dashrath, wants to Bharat to be crowned as the next prince instead of Ram. Dashrath is completely devastated but has no choice other than to make Bharat as the next king. Ram is commanded to exile in the forest for 14 years, which terms as Vanvas. Sita, being his wife, joins him to the forest. Lakshman also follows Ram to the forest. Ram and Lakshman are quite close, and their brother relationship is something that is spoken about even today. While living in the forest, Shupankha, a female Rakshasa, gets attached to Ram, which makes her want to kill Sita. While attempting to do, Lakshman attacks the Shupankha, who gets severely injured in the process. She then gets back to her brother Khar, asking him to revenge for injuring her. Upon hearing the cry from her sister, Khar forms his army and sets to revenge Ram in the forest. The entire army is devastated and destroyed, leaving only a lone survivor in the battle between the two. Khar also dies in the battle. The lone survivor of the battle then flees to the kingdom called Lanka. He begs Shupankha's brother Ravana, the king of Lanka, to revenge Ram for the loss caused by them into the war. Ravana, wanting to see the warriors, travels across the sea into the forest to observe Ram, Sita, Lakshman. Upon seeing Sita, her enormous beauty attracts him towards her. He is so famished by the beauty that Ravana wanted to take Sita to his kingdom. He then thinks of a plan to distract both Ram and Lakshman to attach Sita to his kingdom. The plan to distract both Rama and Lakshman becomes successful, allowing him
to adopt Sita to his kingdom Lanka. Once Rama and Lakshman find out that Sita has gone missing, they search for her in the entire forest. During the search for Sita, Rama and Lakshman come across the troops of monkey, also called Vanara Sena. King Hanuman asks his soldiers to search for the princess of Ram across the forest. While searching for the princess, it is noted that Sita was kidnapped by King Ravan, who resided in the island of Lanka. Hanuman, with the ability to fly in the air, goes in search of Sita to rescue her. He finds Sita safe and secure in the land of Lanka. He speaks with Sita and tells about Ram and Lakshman. He also pledges her that Rama and Lakshman will come to rescue her from the Lord of for the land of Lanka. While on his way back from Lanka, the soldiers capture Hanuman and take him into custody. He is presented in front of King Ravana, who decides to set the tail of Hanuman with fire. Hanuman, having godly abilities, grows his tail to immense length and set the entire kingdom of Lanka with fire. It leads to huge losses to King Ravana. In the meantime, Rama and Lakshman, along with the troops of monkeys, march through the sea to Lanka by creating a bridge. Upon reaching the island of Lanka, Ram and Lakshman, along with the troops of monkeys, wage a war against Ravan. The mega war lasted for several years, and Ram was successfully in defeating Ravan, thereby bringing back Sita to Ayodhya kingdom. Ram is the successfully crowned as by king by Bharat. So the first quote of our today's webinar is Rama. अभी तक हमने एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन लिया कि थोड़ा सा रामायण के बारे में जो लोग नहीं जानते हैं, तो एक इंग्लिश में मैंने आप लोगों को एक ब्रीफ में बताया कि राम जो थे वो महाराज दशरथ के चार पुत्रों में सबसे बड़े थे. वो चार भाई थे, राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न. और राम को एक आदर्श पुत्र का दर्जा दिया गया है. उन्होंने हमेशा ही एक आज्ञाकारी पुत्र की तरीके से उनका व्यवहार रहा. सारे अयोध्यावासी उनको प्रेम करते थे और उन्हें भगवान की तरीके से पूजते थे. हमारे पुराने ज़माने में, पुराने काल में, राजा को भगवान का ही दर्जा दिया गया है, क्योंकि राजा जो था वो प्रजा का पालनहार था, प्रजा का रक्षक था, और प्रजा को भगवान के तरीके से ही अपने पुत्र के समान वो ट्रीट करते थे, उनकी रक्षा करते थे. तो वहाँ की प्रजा, अयोध्या की प्रजा जो थी, वो भगवान राम को अपने नेक्स्ट अगले राजा के रूप में देखना चाहती थी. प्रजा के प्यार, प्रजा के मान सम्मान और सभी भाइयों में बड़े और योग्य होने के नाते राजा दशरथ ने भगवान राम को ही अपना उत्तराधिकारी बनाया. और अपना उत्तराधिकारी बना करके उन्होंने अयोध्या का राज उनको दिया, और उनका राजतिलक करवाने के लिए एक उचित मुहूर्त निकाल करके अपने जो गुरु वशिष्ठ से कहा कि उचित मुहूर्त निकाले जिस पर कि हम जिस दिन हम भगवान राम का राज्याभिषेक और राजतिलक करेंगे. लेकिन जिस तरीके से आपने देखा है कि कुछ चीज़ें जब बनती हैं तो कुछ अड़चनें भी आने शुरू होती हैं, उन अड़चनों के फलस्वरूप अगर उन अड़चनों से आप घबरा गए, आप अगर डर गए,
तो वो अड़चने आपको काफी सारी हानि काफी सारी लॉस पहुंचा सकती हैं। तो कभी भी जीवन में आने वाली अड़चनों से हमें घबराना नहीं चाहिए, हमें उनका डट करके मुकाबला करना चाहिए। हमें यहाँ पर ये सीख मिलती है कि कोई भी किसी तरीके से भी अगर हमें भड़काए या हमें बहकाए या हमें गलत मार्ग पर ले जाना चाहे तो हमें वहाँ पर उसकी बातों को नहीं मानना चाहिए, हमेशा अपने दिल और दिमाग की सुननी चाहिए। बट यहाँ पर कुछ अलग हुआ, वहाँ केकई की जो दासी थी मंथरा, मंथरा नाम की दासी ने केकई जो महाराजा दशरथ की सबसे प्रिय रानी थी और उनके भाई राम के भाई भरत की माँ थी, तो मंथरा नाम की दासी ने केकई को भड़काया, उससे कहा कि अगर तेरा बेटा भरत राजा बनेगा तो तुझे एक राजमाता की उपाधि मिलेगी, तेरा मान सम्मान बढ़ेगा, नहीं तो राजा राम के भरत राजा राम के तिलक हो जाने से वो अयोध्या के राजा बन जाते हैं और तुम्हारा भरत उनका दास बन करके अपना सारा जीवन गुजार देगा। इस तरीके की कड़वी बातें कड़वी चीजें उसने केकई के दिमाग में इनपुट किया, दिमाग में डाला, जिसका रिजल्ट ये हुआ कि केकई ने राजा दशरथ के सामने कुछ ऐसी मांग कर दी जो सही नहीं थी। राजा दशरथ ने किसी समय में केकई को दो वरदान देने का वादा किया था और वो वरदान केकई ने उस समय मांगे जिस समय के राजा बनने के लिए जा रहे थे। राम के राज्य तिलक की तैयारी चल रही थी, सारी अयोध्या वासी खुश थे और वो सारे अयोध्या वासी इसलिए खुश थे कि उनके प्रिय राम अब राजा बनेंगे, लेकिन उस हर्षोल्लास के माहौल को मंथरा नाम की दासी ने केकई के कान भर करके बिगाड़ दिया और केकई उसके बहकावे में आकर के उसने वो जो दो वरदान थे जो वचन थे राजा दशरथ ने केकई को कहा था कि मैं तुम्हें दूंगा, और उसने वो वचन उस समय मांग लिया जिस समय इसकी जरूरत नहीं थी। केकई अपने कोप भवन में चली गई और दासियों के द्वारा जब ये संदेश राजा दशरथ के पास पहुंचा कि रानी केकई बहुत दुखी है और कोप भवन में जाकर के वो बैठ गई है, तो राजा दशरथ को समाचार मिला और वो सीधे कोप भवन में आए और उन्होंने केकई से पूछा कि ऐसा क्या है, इतने हर्षोल्लास इतने अच्छे वातावरण के अंदर इतने अच्छे माहौल के अंदर में आप इस तरीके से क्यों दुखी हैं? तो केकई ने कहा कि महाराज मैं आज आपको उन दो वचनों को याद दिलाना चाहती हूं जो आपने मुझे कभी देवासु संग्राम में दिए थे और आपने कहा था कि ये वचन आप जब भी चाहे मांग सकते हो, तो आज मैं वो वचन आपसे मांगती हूं। तो राजा दशरथ ने कहा कि इतनी छोटी सी बात के लिए तुम इतने दुखी हो? मैंने तुम्हें दो वचन दिए हैं, मैं उन दोनों वचन को पालन करूंगा। बोलिए आप कौन सा वचन मांगना चाहते हैं? तो केकई ने कहा कि महाराज मैं जो दो वचन आपसे मांगना चाहती हूं आप उनसे पलट मत जाना, आपको वो दोनों वचन मुझे देने पड़ेंगे। यह सुनकर के राजा दशरथ चकित हुए, उन्होंने कहा केकई शायद तुम भूल गई हो कि मैं रघुकुल नंदन हूं,
और हमारे रघुकुल में कहा गया है और रघुकुल की रीत है कि रघुकुल रीत सदा चले आई, रघुकुल रीत सदा चले आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। रघुकुल के शासकों ने अपने प्राणों का त्याग कर दिया है लेकिन अपने वचन की मर्यादा रखी है। और तुम ऐसे कैसे कह सकती हो कि मैं अपने वचन को नहीं निभाऊंगा? तो केकई ने कहा, सुनो महाराज, मैं आपसे दो वचन मांगती हूं। पहला वचन में मैं आपसे भरत के लिए राजगद्दी मांगती हूं और दूसरे वचन में मैं आपसे राम के लिए वनवास मांगती हूं। केकई के मुख से ये शब्द सुन के राजा दशरथ एकदम से चकित और निढाल होकर के, जैसे कि उनके शरीर में जान नहीं बची हो, वो जमीन पर गिर पड़े। राजा दशरथ ने कहा, केकई तुमने क्या मांग लिया? मैं अपने वचन से वचनबद्ध हूं, मैं तुम्हें वचन दूंगा, लेकिन तुमने क्या मांग लिया? आज पूरा अयोध्या भगवान राम का राज तिलक चाहता है। भगवान राम जिनको पूरी अयोध्या राजा के रूप में देखना चाहती है, उनको तुमने वनवास मांग लिया। भरत को तुमने राजा बनाने का कहा, मैं उसके लिए विचार कर सकता हूं क्योंकि भरत भी मुझे उतना ही प्रिय है जितना कि भगवान राम, क्योंकि मैंने कभी भी अपने किसी भी पुत्र में किसी तरह का भेद नहीं देखा है। लेकिन जो तुमने दूसरा वचन मांगा कि राम को वनवास, वो भी 14 वर्ष के लिए, ये मुझे समझ नहीं आया। चारों भाइयों में इतना प्रेम है कि अगर तुम ये मुझसे कहने की जगह अगर तुम सीधा राम से भी कह देती कि मैं गद्दी पे भरत को देखना चाहती हूं, तो वो भी अपने भाई को राज सिंहासन सौंप देता। लेकिन ये तुमने क्या किया? तुमने इतने हर्षोल्लास के वातावरण को बिगाड़ दिया, उसमें जहर घोल दिया, भाई को भाई से अलग कर दिया, प्रजा को उसके भगवान से अलग कर दिया। और राम तो अपनी मां कौशल्या से भी ज्यादा तुमसे प्रेम करता है, तुमको अपनी मां मानता है। लेकिन केकई ने नहीं सुनी क्योंकि वो मंथरा नाम की दासी के कान भरने से उसका उसकी बुद्धि भ्रष्ट हो चुकी थी। उसकी अपनी डिसीजन मेकिंग पावर जो है वो जा चुकी थी। यहां पहला पॉइंट आता है कि जब भी आपको जीवन में कभी भी डिसीजन लेना हो तो पहले उसको एनालाइज करिए, उसके ऊपर विचार करिए, प्रोस एंड कॉन्स देखिए कि मैं जो डिसीजन ले रहा हूं या ले रही हूं उसके फायदे और नुकसान क्या होंगे। खाली किसी के कहने पर, किसी के भड़काने पर, किसी के समझाने पर आप अपने डिसीजन पे मत जाइए, क्योंकि आपका एक सही निर्णय आपके पूरे जीवन की यात्रा को बदल कर रख सकता है। क्या सही है क्या गलत है वो आपको खुद ही डिसाइड करना पड़ेगा। आज ये विजयदशमी के शुभ अवसर पर आज का जो वेबिनार है 26 नेशनल वेबिनार लेने का कारण ये है कि हमारे जो धर्म ग्रंथ है, हमारे जो ग्रंथों में जो मूल है उनको पहले आप समझें। हमारे धर्म ग्रंथों का जो मूल है वो है हमारे संस्कार, हमारे आपस की बॉन्डिंग, पिता के पुत्र से बॉन्डिंग, भाई के भाई से बॉन्डिंग, पति की पत्नी से बॉन्डिंग, भाई की बहन से बॉन्डिंग, भगवान की सेवक से बॉन्डिंग, राजा की प्रजा से बॉन्डिंग,
ये जो संबंध है ये सिखाती है हमें रामायण। आज की जो यंग जनरेशन है जो इनसे दूर चली गई है, वेबिनार जो आज का मैं ले रहा हूँ वो दो लैंग्वेज में ले रहा हूँ, हिंदी और इंग्लिश में। इंग्लिश में इसलिए ले रहा हूँ काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं, काफ़ी सारे पार्टिसिपेंट जो आउटसाइड से हैं, जो हमें ज्वाइन करते हैं, जो हमारे वेबिनार को देखते हैं, उनके लिए मैंने थोड़ा सा इंग्लिश का एक ब्रीफ दिया था रामायण के बारे में, ताकि वो लोग जान सकें कि एक्चुअली रामायण क्या है। खाली राम रामायण को आप राम रावण के युद्ध से ना जोड़ें, रामायण को आप अच्छाई और बुराई के युद्ध से ना जोड़ें, रामायण को बुराई के ऊपर अच्छाई की जीत से ना जोड़ो। इसके अंदर काफी चीजें हैं, रामायण के अंदर में संस्कार हैं, रामायण के अंदर में लीडरशिप क्वालिटी है, रामायण के अंदर में एक अच्छा मैनेजमेंट है, रामायण के अंदर में संबंधों की व्याख्या है, संबंधों की मजबूती है। अगर आप खाली इतना सोचेंगे भाई विजयदशमी है, रावण को मार दिया रामचंद्र जी ने और लंका पर विजय प्राप्त कर ली, तो आप कुछ नहीं समझे। विजयदशमी जो पर्व है वो बुराई पर अच्छाई का पर्व है, किसी को मारने का पर्व नहीं है। राम ने रावण का वध किया इसलिए विजयदशमी नहीं मनाई जाती है। विजयदशमी मनाने का कारण है कि आपने अपने अंदर की बुराई को मारना है। आप खाली एंजॉय करते हो विजयदशमी, अरे विजयदशमी मनाने से पहले आपके खुद के सेल्फ एनालाइज करिए अपने आप को, आपके अंदर कितनी कमियां हैं, आपके अंदर कितने रावण हैं, आपके अंदर कितनी बुराइयां हैं। आप सुबह से लेके शाम तक लोगों से झूठ बोलते हो, चीटिंग करते हो, अपने आप से चीटिंग करते हो, घर वालों से चीटिंग करते हो, फ्रेंड के साथ मिलके चीटिंग करते हो, ठीक है। आप अपनी नजरों को सुधारिए, अपने आप को आप सात्विक बनाइए, अपने अंदर के रावण को मारने का पर्व है विजयदशमी। भगवान राम ने, प्रभु राम ने एक मैसेज दिया कि रावण जैसा विद्वान प्रकांड पंडित भूतो ना भविष्यति, उसके अंदर इतनी सारी अच्छाइयां होने के बावजूद, इतना उसको ज्ञान होने के बावजूद कुछ बुराइयों ने उसके द्वारा किए गए कुछ खराब कर्मों ने रावण का समूल नाश कर दिया। रावण का पूरे परिवार के सहित उसका नाश हो गया। तो आप और हम क्या हैं? हमें विजयदशमी के पर्व को अपने अंदर की बुराइयों को मार करके, अपने अंदर के रावण को मार करके मनाना चाहिए। तो इस पर्व को मनाने का कोई मतलब है, कोई महत्व है। सो वी कंटिन्यू विद अवर वेबिनार। हु रोट रामायण? रामायण किसने लिखी? रामायण वाज रिटन बाय वाल्मीकि अराउंड 300 BC। द एंटायर वर्सेस वर रिटन इन संस्कृत, वन ऑफ द ओल्डेस्ट लैंग्वेज अक्रॉस द वर्ल्ड। ओवर द ईयर रामायण वाज ट्रांसक्राइब्ड इनटू अदर लैंग्वेज सच एज तमिल, तेलुगु, हिंदी एंड मलयालम। इट इज टर्म्ड एज रामचरितमानस इन हिंदी, कंपोज्ड बाय तुलसीदास। रामावतरम इन तमिल इज रिटन बाय द फेमस पोएट कंबन इन द 12th century CE। ओवर टाइम सेवरल न्यू फॉर्म्स ऑफ स्टोरी रिटन बाय पोएट्स अक्रॉस डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया
बिकम फेमस विद द सोल फ्रॉम द फॉलोइंग वर्सेस रिटन बाय द वाल्मीकि। तो रामायण जो ग्रंथ है वो महर्षि वाल्मीकि द्वारा अराउंड 300 ईसा पूर्व लिखा गया था। एंटायर जो रामायण की रचना वाल्मीकि द्वारा की गई थी वो संस्कृत भाषा में की गई थी। वेदों में उसको लिखा, संस्कृत के श्लोकों में उसको लिखा गया था, जो कि बहुत पुरानी भाषा है। और संस्कृत भाषा को दूसरी भाषाओं का माँ भी कहा गया है, मदर ऑफ अदर लैंग्वेज भी कहा जाता है संस्कृत को। उसके बाद में रामायण को अलग अलग भाषाओं में अनुवाद किया गया, ट्रांसलेट किया गया, लिखा गया। रामचरितमानस तुलसीदास जी ने लिखा, जो काफ़ी प्रचलित हुआ और आज भी उसको काफ़ी जगह पर गाया जाता है, उसका प्रचार प्रसार किया जाता है। तमिल के अंदर में इसको कंबन नाम के फेमस पोएट ने 12th century में लिखा। तो अभी हम रामायण के कुछ इम्पोर्टेंट कैरेक्टर्स के ऊपर में आएंगे, कैरेक्टर्स ऑफ रामायण। द मेन रामायण कैरेक्टर्स वर राम, सीता, लक्ष्मण, रावण एंड हनुमान। ईच ऑफ दीज इंडिविजुअल प्लेड ए वेरी इम्पोर्टेंट रोल इन द पेइंग पाथ फॉर द अमेजिंग स्टोरी ऑफ राम। रामायण के अंदर में कुछ मुख्य पात्र थे जिनकी अलग अलग व्याख्या है, जिनका अलग अलग कार्य है, जिनके कार्य को हम उनसे, उनके जीवन से काफी कुछ सीख सकते हैं। जैसे भगवान राम से हमको सीखने को मिलता है आदर्श पुत्र, आदर्श राजा, आदर्श पति, आदर्श भाई कैसा होना चाहिए। सीता जी से हमको सीखने को मिलता है कि एक आदर्श पत्नी की क्या व्याख्या है, आदर्श माँ की क्या व्याख्या है, और उनके जीवन से सीखने को मिलता है कि एक आदर्श पत्नी का चरित्र किस तरीके से होना चाहिए। अलग अलग पात्र हैं, अलग अलग पात्रों की अलग अलग जीवनी है, अलग अलग महत्व है, और उनके अलग अलग पात्रों से हमें अलग अलग चीजें सीखने को मिलती हैं। सम ऑफ द लेसन फ्रॉम रामायण, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू ट्रीट एवरीवन इक्वली, टू लीड ए प्रॉस्परस लाइफ। लेसन फ्रॉम रामायण आर रियली ए लॉट। When faced with great adversity standing right in front and facing it causally defines the true strength of the individual. A leader always motivates his subordinates to achieve the universal goal, standing for moral value and not taking decision based on the sole judgment defines the true nature of an individual. A leader always consults with his subordinates for various opinions to make the right decision. One can learn a lot of lessons from the tale of Ramayana. It is one of the best tales that can tell his children, making them responsible individuals of the future. We have often heard our grandmother doing a Ramayana path. This Hindu epic has given us number of lessons that we must forget. The lessons help us better observe and emerge a redefined
and reform human beings with each passing day. There are various interpretations of the Ramayana. Here one way of looking at it: respect elders and be duty bound towards parents. Ram left for Vanvas after his stepmother expressed her desire to see biological son Bharat as the future king of Ayodhya. Remain united with sibling even during the toughest of times. Bharat refused to accept the throne after his father's demise and waited for Ram to return from his Vanvas. Lakshman accompanied his brother Ram for the 14 years long Vanvas. Be loyal to your spouse. Ravana tried to lure Sita after abducting her, but Sita never let him succeed in the attempts. Ram did not temporary after Sita was forcefully abandoned by him even after conducting the Agni Pariksha. Being a king, he enjoyed the privilege of having many queens, but he chose to remain loyal to his beloved wife Sita. Be deeply committed to your duty. Besides being Sita's husband, Ram was also the king of Ayodhya, and the duty of the king is to keep his subjects happy, and hence he had to abandon his wife for his sake of the masses after they questioned her chastity. As a husband, he was duty bound towards his wife. But as a king, he had to think of his subjects, which is a hit of his person's wants. Be it business or Hanuman activity, the act of bringing people together, popularly known as management, is broadly defined by five functions: planning, organizing, leading, organizing, and coordinating. Management books and journals may appear to be an work trend. However, the actually of the same find its root in era's date, especially epically accessed ages ago. Scenes like Tulsidas and Valmiki through Ramayana brought short management lessons to fore for the study in the contemporary entrepreneurial era. आपको रामायण के अंदर से भी काफी सारे मैनेजमेंट के क्वेश्चंस और सॉल्यूशंस मिल सकते हैं. रामायण के अंदर में आपको पता चलेगा, अगर आप रामायण को पढ़ते हैं, तो कितनी अच्छी तरीके से उसमें प्लानिंग को समझाया गया है, ऑर्गेनाइजिंग को समझाया गया है, लीडिंग को समझाया गया है, कोऑर्डिनेटिंग को समझाया गया है. स्टैटिक मैनेजमेंट को भी अच्छी तरीके से रामायण के अंदर में समझाया गया है. काफी वर्षों पहले वाल्मीकि और तुलसीदास जी ने इन चीजों को लिखा है, इन चीजों के बारे में अपने अनुभव से इन चीजों के बात को बताया है. Provide a concrete vision to followers. So, first quote of our today's webinar is Rama, and second quote of our today's webinar is Tulsidas. Second quote of our today's webinar is Tulsidas. Every webinar we are giving four quotes, which you are mentioning or fill up in feedback form to getting e-certificate of each webinar.
those participants are newly to attend today's webinar, I want to explain those. Every webinar we are giving 4 codes which you mention or fill in feedback form to generate your e-certificate. So first code of our today's webinar is Rama and second code of today's webinar is Tulsidas. Like Rama, it is important for all the employers to set and share vision with the followers. This won't enable motivation in them to perform because there won't be clarity of goals. Even Rama's shared visions of bringing Sita back home, and for the same he delegated various responsibilities. He sent some of search parties and asked some others to work on the bridge to constructions. So first code is Ram and second code is Tulsidas. Now believe in the ability of subordinates to achieve an aim and inspire them to do so. Against the sophisticated army of Ravana that had vanquished many kings and celebrated a past of defeating Devata, Ram led a multitude of obstacle tribals which could not be called anything more than a rank-tank army. Even after the constant mocking and jeering, Rama instilled confidence and sustained faith in his troops against the seemingly impossible to defeat demonic fleet of Ravana. A leader's trust in his team is paramount. बहुत बड़ी बात है. यहाँ पर बताया जा रहा है कि रावण के पास बहुत बड़ी आर्मी थी, जिस रावण के चलने से धरती हिलती थी, जिस रावण के एक हुंकार पे देवताओं के पसीने छूट जाते थे, जिस रावण का नाम लेकर के देवताओं को नींद नहीं आती थी, जिस रावण की अपराजित सेना, जिस सेना को कोई हरा नहीं सकता, ऐसी खूंखार सेना के सामने भगवान रामचंद्र जी की सेना क्या थी? भगवान रामचंद्र जी की सेना क्या थी? बानरों की सेना थी, रीछ और भालुओं की सेना थी. रावण को जब पता चला कि राम ने रीछ और भालुओं की सेना बनाई है उस पर आक्रमण करने के लिए, लंका को जीतने के लिए, वो हंसता था, वो बोलता था लोगों से कि राम मेरी अपराजित सेना को कैसे हरा सकता. जिस सेना की एक आवाज पे त्रिलोक हिलता था, उस सेना को रीछ और भालू हराएंगे? लेकिन यहां पर लीडरशिप क्वालिटी की बात आती है. भगवान राम ने अपने उन रीछ और भालुओं के अंदर जो मोटिवेट भरा, उनको जो लीडर की लीड किया कि भाई आप लोग किसी से कम नहीं, अगर आप लोग एकत्र होकर संगठित होकर अपने आप को एक ही मिशन के लिए आप तैयार करोगे, आप लोग अवश्य उसमें विजयी हो. कोई भी वस्तु, कोई भी अचीवमेंट आपके सेल्फ मोटिवेशन के बिना नहीं आ सकता. सेल्फ मोटिवेट हुए बिना आप उसको अचीव नहीं कर सकते. दूसरी चीज, जितना विश्वास
एक लीडर अपनी टीम में दिखाता है, उसकी टीम को भी उतना ही रिस्पॉन्स अपने लीडर की एबिलिटी और क्वालिटी में देना चाहिए। भगवान राम को जितना विश्वास अपनी टीम में था, उनकी टीम को उससे ज्यादा विश्वास भगवान राम में था। उनकी जो बानर सेना थी, उनको पूरा विश्वास था कि हम ही जीतेंगे, क्योंकि हम भगवान राम की सेना है। जब आपकी टीम आप में ऐसा विश्वास दिखाती है, तभी लंका जीती जाती है। यहां पर मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। जब समुद्र पर पुल बांधा जा रहा था, समुद्र पर जब पुल बांधा जा रहा था, हर एक बानर अपना एफर्ट लगा रहा था, हर एक बानर। हनुमान जी एक अच्छे इंजीनियर, एक अच्छे सुपरवाइजर की तरीके से पूरा जायजा ले रहे थे उस पुल बांधने की प्रक्रिया को, और उसके ऊपर वो हर एक पत्थर पर राम लिख रहे थे, हर एक पत्थर पर राम लिख रहे थे, और राम नाम का वो पत्थर अथाह समुद्र में तैर रहा, अथाह समुद्र में वो राम नाम का पत्थर तैर रहा था। ये देखकर के भगवान राम ने सोचा कि यार मेरी सेना इतना एफर्ट लगा रही है और मेरे नाम का पत्थर तैर रहा है, तो क्यों ना मैं भी एक पत्थर जरा सहयोगवश डाल दूं। और उन्होंने एक पत्थर को जल में छोड़ दिया, लेकिन वो पत्थर डूब गया, वो पत्थर डूब गया। और भगवान राम ने आजू बाजू देखा कि मुझे कोई देख तो नहीं रहा है, और वो आकर के अपने आसन पर बैठ गए। बट जो हनुमान जी थे, सुपरवाइजर थे पुल के, उन्होंने वो चीज देख और वो भगवान राम के पास गए और उन्होंने कहा, प्रभु मैंने सब कुछ देख लिया, मैंने अपने नेत्रों से सब कुछ देखा है। तो रामचंद्र जी ने कहा, हनुमान तुम मेरे सबसे प्रिय हो, मैं जानना चाहता हूं कि मेरे नाम का लिखा हुआ पत्थर इस अथाह समुद्र में तैर रहा है और मेरे हाथ से छोड़ा हुआ पत्थर जल में डूब गया। तो हनुमान जी ने कहा, प्रभु राम नाम का पत्थर इसलिए तैर रहा है जल में क्योंकि उस पर आपका नाम है, राम का साथ है, इसलिए वो पत्थर जल में तैर रहा है। और प्रभु जिसको राम ने खुद ही छोड़ दिया, उसको तो डूबना ही डूबना है। जिसके साथ भगवान राम है वो तैर गया, और जिसके जिसको भगवान राम ने खुद ही छोड़ दिया, उसका तो डूबना निश्चित। इसलिए बोला भी गया, राम नाम की लूट है, लूट पाए सो लूट, राम नाम की लूट है, लूट पाए सो लूट, अंत काल पछताएगा, प्राण जाएंगे छूट। तो यहां पर आप देखिए कितना विश्वास, लीडरशिप क्वालिटी को कितना रिस्पॉन्स करती थी टीम। उनको इतना विश्वास था कि मेरे भगवान राम का नाम लिखा हुआ पत्थर भी जल में तैर जाएगा। सो द थर्ड कोड ऑफ द टुडेज वेबिनार इज हनुमान।
थर्ड कोड ऑफ टुडेज वेबिनार इज हनुमान, फर्स्ट कोड इज राम, सेकेंड कोड इज तुलसीदास एंड थर्ड कोड इज हनुमान। ट्रीट ऑल पीपल इक्वलिटी, यहाँ पर बताना चाहूंगा इसमें एक मैसेज है कि भगवान राम सभी पर्सन को इक्वली ट्रीट करते थे। अनलाइक मैनी प्रिंसेस ऑफ डेट टाइम, रामा माइंड विद एवरी वन अलाइक रिगार्डलेस ऑफ द प्रिवलेंट नॉर्म्स ऑफ फ्लेवर एंड अपर स्तर, द अनटचेबिलिटी इश्यू नेवर टच्ड हिम एंड दिस हेल्प्ड हिम स्ट्राइक एसोसिएशन एमोंग फिशरमैन एंड ट्रिबल फॉक्स एज वेल। दिस ब्रिंग अस टू ए वेरी इंपॉर्टेंट लर्नर टिप, इक्वलिटी रिजल्ट इन ए लॉयल्टी। स्टैंड करेजली इन द फेस ऑफ ग्रेट एडवर्सिटी। फॉलोइंग सीता किडनैप, राम अंडर ए पैनलिसिस इन द फॉरेस्ट, रामायणा स्पीक्स ऑफ प्रेटी विविध डिटेल्स ऑफ रामस सैडनेस इन सीता एबसेंस। हाउएवर दिस डिड नॉट स्टॉप हिम फ्रॉम फॉरगिवनेस विद सुग्रीव एंड अदर्स इवन इन द फेस ऑफ ए डिलेमा व्हेन द एनिमी वाज अननोन। स्टैंड फॉर मॉरलिटी बट डू नॉट एंगेज इन जजमेंट क्वेश्चन। वेल नोन फॉर हिज मॉरल कोड, रामा एंडेवर्स टू स्टैंड फॉर द वैल्यूज ही प्रोजेक्टेड बट नाउ एवर इन रामायणा वाज ही डिपिक्ट्स इट एज ए ब्लाइंड पुरितन हु ओनली वांटेड हिज कोड ऑफ कंडक्ट इन द प्लेस एंड रेस्ट ऑल द बेनिफिट। नो रामा वाज पर्सन्स ऑफ रिजॉल्व्स ही चूज टू सस्पेंड जजमेंट एट ऑल टाइम। His value systems were different even from his father. Rama had one wife while many other kings including his own father had several. A leader who gives way to creativity is an open field to his teammates. His reverse more a suspending judgment is still the way to go. Consult subordinates on important matters and allow them to give their opinions freely. When Vibhishana ratted out on Ravan, Ram vowed to protect him. He consulted his army chiefs and many suggested Rama that a demon is not to be trusted, especially when he is the brother to the culprit. Instead of changing or revoking their ideas, Rama neutralized their incredulity and convinced them in his favor. This bridges out a very important lesson as everybody failed here. He empowered his subordinates, reducing the power of differential between an employer and an employee can work wonders. Follow a code of ethics and be ready to sacrifice to follow it. Underpinning the atopic way of life, Rama chose ethical decision-making process in all areas of his life. Many a leader built a credibility first, with sacrifice first to resort to unethical means later. The generation that fought for the nation's independence, degradation into wheelers and dealers after acquisition of power, the political leader now continue to speak of their glorious and censored past while seeking votes. Under the surface of that voted appeal, they always seek the
food being the multitude in the name of past sacrifice. Rama never did so. The overconfident Ravana on day one was decimated by Rama's severely, but he was allowed to return safely to his sitter unnamed. Because Rama believed that an unarmed individual must not be attacked. Thus, experimental learning embedded in Ramayana has a lot to teach the upcoming startups. That just some of MBA's process lessons. Here are the process and cons of Ramayana. अभी हम कुछ discuss करेंगे pros and cons of Ramayana के ऊपर. From the Kekai and Mantra episode, this is what happens when you depend too much on outside. केकई और मंत्रा से हमने क्या सीखा? ऐसी घटना कब घटती है जब आप अपने डिसीजन को लूज करके दूसरे के डिसीजन पर चले जाते हैं, दूसरे की बातों को सुन लेते हैं. फ्रॉम दशरथ एंड केकई एपिसोड, दिस इज व्हाट हैपेंस व्हेन यू एंगेज इन पॉलीमी आउट ऑफ फ्लश एंड प्रॉमिस टू गिव समथिंग आउट ऑफ डेड लस्ट. फॉर ब्रदर्स, बॉन्डिंग बिटवीन ब्रदर्स एंड डिवोशन टू ईच अदर. इधर आपको मैंने जो पहले बताया था कि चार ब्रदर भाइयों के बीच में कैसा संबंध होना चाहिए, कैसी बॉन्डिंग होनी चाहिए, ये हमको यहाँ मालूम पड़ता है. राम्स एक्सेल एपिसोड, डिवोशन ऑफ ए वाइफ टू हर हस्बैंड एंड टू लव, अगेन प्योर बॉन्ड अमंग फोर ब्रदर्स. यहाँ आपको बता मालूम पड़ा कि रामायण के अंदर में जो बॉन्डिंग पति और पत्नी की थी, जो प्रेम एक पति का पत्नी के लिए होना चाहिए, जो ट्रस्ट, जो ईमानदारी एक पति की अपनी पत्नी के लिए होनी चाहिए, भाइयों के प्रति जो ईमानदारी होनी चाहिए, कैसा प्रेम होना चाहिए, वो हमें यहाँ पर पता चलता है, रामायण से हमें सीखने को मिलता है. किडनैपिंग सीता बाय रावण, दिस इज व्हाट हैपेंस व्हेन यू गेट कंप्लेस्ड और डोंट कीप योर आईज एंड ईयर्स ओपन इनफ. जटायु एपिसोड, अगेन डिवोशन ऑफ वन ऑफ द प्योरेस्ट हार्ट ट्राइंग टू सेव इवन एट द कॉस्ट ऑफ हिज ओन लाइफ. इन रामायण दिस इज वन ऑफ द वेरी फ्यू अनब्लिमिश्ड कैरेक्टर्स. बाली एंड सुग्रीव एपिसोड, ग्रीव ब्रिंग्स द डाउनफॉल ऑफ द ग्रीडी. बाली और सुग्रीव के एपिसोड में हमें मालूम पड़ता है, हमें जानने को मिलता है कि अपने लालच को दबाना चाहिए, अपने लालच में आकर के अपने भाई के हक को भी हमें नहीं मारना चाहिए. रामास रेस्क्यू मिशन टू लंका, द एपिटोम ऑफ इलोगिंग रामा डिस्पाइट बिलिंग द अवतारा एंड हैविंग द इनडायरेक्ट power of making stones float by writing his names despite having a very powerful talking enthusiast in his side, he had to seek help from the gods while some gods were busy helping Ravana and company, thereby proving that being avatara is not good enough unless gods comes to your rescue. This defies the logic of landing by example. If Rama with God's help can rescue Sita, why on earth would let those gods let Ravana kidnap Sita? I guess they wanted some suspense in life, hence wanted a war. Sita's acid test. Sita's की जो अग्नि परीक्षा है. एज पर द स्टोरी, रामा ऑर्डर्ड सीता टू प्रूव हर चेसिटी अगेन बिकॉज सम लॉन्टिंग सब्जेक्ट ऑफ हिज किंगडम रेज डाउट्स. राइटली सीता रिफ्यूज प्रूविंग सी हैड सेल्फ रेस्पेक्ट व्हाइल रामा वाज मोर वरिड अबाउट व्हाट पीपल आर सेइंग.
show the last code of our today's webinar is Vijayadashmi. And I am very happy to see all of you to join our today's webinar related to Ramayana. Ramayana is a very important in our life. Ramayana is very important in your career. If all of you want to create your career in a glorious, like glorious moment you can achieve in your career, follow the rules of Ramayana. अगर आपने अपने जीवन काल को एक रामायण की तरह जिया, अगर आपने रामायण को अपने जीवन में उतारा, तो आपको अपने जीवन के अंदर कभी भी हार नहीं माननी पड़ेगी। काफी सारे फ्लक्चुएशन, काफी सारे उतार चढ़ाव के बावजूद भी यहां पर आपको संबंध खराब नहीं मिलेंगे। भगवान राम जब राजा थे तो जो उनका मित्र उस समय था, और भगवान राम जब वनवासी हुए तब भी वो उसका मित्र। दोस्ती की डेफिनेशन, दोस्ती की परिभाषा पैसों से नहीं तोली जाती। मित्र चाहे संकट में हो, चाहे किसी भी परिस्थिति में हो, अगर आपने उससे मित्रता कर ली तो वो आपका मित्र है। भगवान राम ने जो मित्रता सुग्रीव से की उसको अंत तक निभाया। डेडिकेशन ऑफ हनुमान, हनुमान जी का जो डेडिकेशन, जो लगन, जो भक्ति भगवान राम के लिए आज भी सारे विश्व में प्रचलित है। आज भी अगर आपको, अगर आप नसीबदार हैं और आपको हनुमान जी के दर्शन होते हैं, आप उनसे पूछिए कि आपको क्या दिखाई पड़ता है, तो वो एक ही शब्द कहेंगे, मुझे राम के अलावा कुछ दिखाई नहीं पड़ता। तो इसको बोलते डेडिकेशन। अगर आपने फोकस किया अपनी लाइफ में, अगर आपका डेडिकेशन आपके करियर में, आपके अचीवमेंट के लिए है, तो आपको कुछ दिखाई नहीं पड़ना चाहिए और आप उसको अचीव करके रहेंगे। आई एम वेरी हैप्पी टू कंडक्टिंग दिस वेबिनार ऑन द ओकेजन ऑफ विजयदशमी। सो ऑल अवर पार्टिसिपेंट एंजॉय विजयदशमी विद योर फैमिली, फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स, एंड फॉलो रामायणा इन योर लाइफ, because Ramayana teaches the respect of elders, bonding in brothers, honesty with your wife, friendship, dedication, organizing, leadership and planning. So enjoy Vijayadashmi with kill your internal bad things. So take care and bye. Jai Hind, Jai Sri Ram.